ये पड़ा है हमारा बॉक्स, इसको दुकानदार ने थोड़ा हटा दिया था इसका पेपर पन्नी। तो डब्बे पे इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह दी हुई है बाहर से, बार कोड। ये इंडियन क्रिकेट टीम सब स्पॉन्सर करती है इसको। ये हमारा 4 GB 64 GB वेरिएंट है हमारा ये फोन। इसमें मेड इन इंडिया, ये इंडिया में बनाया गया है। इसकी रेटेड, इसकी कुछ चार्जर की वोल्टेज वगैरह दी हुई है, यहाँ पे बारकोड वगैरह दिया हुआ है। कुछ इसके मोबाइल फोन्स के डिस्क्रिप्शन वगैरह है। अब हम निकालते हैं अपने फोन को डब्बे से। इसमें आ जाता है हमारा सिम इजेक्टर टूल पहले। इसके कोई सिंपल ही सिम इजेक्टर टूल है। उसके बाद हमारा आता है इसका फोन ओप्पो A7। ये हमारा फोन ब्लू कलर में, हल्का ग्रे ब्लू कलर में है, वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। इसके बाद इसके कुछ पेपर वर्क्स वगैरह है, ये हमारे काम की नहीं है। इसके बाद इसमें एक कवर दे रखा है, बैक कवर। ये व्हाइट कलर का बैक कवर है, अच्छा है ये। इसको हटाते हैं अभी। उसके बाद इसमें चार्जर दे रखी है, एक 5 वोल्ट की चार्जर है। ये फास्ट चार्जर है, नहीं 2 एम्पियर की चार्जर है। इसकी बैटरी वगैरह है 4230 mAh इसकी बैटरी है। इसके लिए कोई फास्ट चार्जर की जरूरत तो होती थी, लेकिन है दिया नहीं है इसमें। ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट तो नहीं करता है, लेकिन इसकी बैटरी 4230 mAh है। तो चलिए अब अपने फोन को ओपन करते हैं। यहाँ पे एक USB की केबल दी हुई है फोन को चार्जिंग करने के लिए। कुछ एयरफोन वगैरह दिया हुआ है नहीं, बस जैसे सारे कंपनीज देते हैं। हटा देते हैं इसको कुछ। अब ये डब्बे पे इसकी कोई काम नहीं। अब ये हमारा है फोन। अब फोन को हम करेंगे ओपन। फोन जब तक हमारा ओपन हो रहा है तब तक हम इसकी कुछ डिजाइन्स वगैरह देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओप्पो का, ये इस पे भी कुछ प्लास्टिक्स वगैरह दी हुई है। इसको हम निकालेंगे नहीं क्योंकि ऐसे ही रहने देते हैं अभी। इसकी फिंगरप्रिंट स्कैनर रियलमी के फिंगरप्रिंट जैसे है, पीछे से हल्की कर्ड में इसकी कवर है, बैक कवर कर्ड में है इसकी बैक साइज 3D डायमेंशंस में हल्की। इस पे पीछे में 2 कैमरे हैं, एक 13 मेगापिक्सल का, एक 2 मेगापिक्सल का। अपर्चर 2 है इसकी। और ये फ्लैश सिंगल टोन ही फ्लैश है, डुअल टोन फ्लैश नहीं है। ये हमारा फोन ओपन हो गया है। तो अब हम फोन को खोल के इसकी कुछ बेसिक सेटिंग्स वगैरह कर देते हैं। फोन तो खुल गई हमारी अब। इसमें कुछ मांगा नहीं, इसमें स्क्रीन लॉक है, इसके हम लॉक वगैरह लगा के देख लेते हैं। सेटिंग्स में ये तो सिस्टम ऐप है, इसके जो बटन्स हैं वो भी ऊपर को स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं। इसकी नॉच वाटर ड्रॉप जो Realme 2 Pro में है, बहुत अच्छा है ये फोन के लिए। वाटर ड्रॉप नॉच जो कि पानी की बूंद की तरह है। इसकी बैटरी साइन इन ओप्पो आईडी तो हमारे पास है नहीं, अब साइन कैसे करें इसको। हम फिंगरप्रिंट वगैरह लगा के चेक कर लेते हैं कैसे काम करता है इसका फिंगरप्रिंट। अब हम इसके फिंगरप्रिंट को सेट कर लेते हैं। ऐड फिंगरप्रिंट, पासवर्ड हम पहले डाल देते हैं कुछ भी। अब फिंगरप्रिंट इस पे हम लगा देते हैं। इसकी बहुत अच्छी है फिंगरप्रिंट की। मत कर छोड़ो, पर आप लोग का क्या करेगा। इसकी फेस लॉक भी इसमें दे रखी है, अब हम इस पे फेस लॉक भी लगा देते हैं। खोल। अब इसके हम फेस लॉक को देख लेते हैं, फिंगरप्रिंट लॉक को ये कितना अच्छा सपोर्ट करता है। ये बहुत फास्ट सपोर्ट कर रहा है फिंगरप्रिंट लॉक। हम जैसे यहाँ फिंगर लगा रहे हैं खुल जा रहा है आराम से। फिंगरप्रिंट तो बहुत अच्छा काम कर रहा है। उसके बाद इसकी कैमरे की चेक कर लेते हैं क्वालिटी। इसकी कैमरे की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। हम इसकी कैमरे के कुछ सैंपल्स दिखा रहे हैं आपको। आपको कौन सा है? ये है इसके कैमरे की क्वालिटी, फ्रंट कैमरे की क्वालिटी, और ये है इसके बैक कैमरे की क्वालिटी। है तो हमने अंधेरे में फोटो खींची है ऐसे ही सैंपल के लिए। आपको कुछ और फोटो के सैंपल्स दिखा देंगे हम।
दिखा। इसके कैमरे में स्टिकर्स मोड अवेलेबल है, स्टिकर्स पोर्ट्रेट मोड तो है, ये स्टिकर्स कुछ इसके ओप्पो की तरफ से आते हैं स्टिकर्स। उसके बाद इसके कुछ पैनोरामा वगैरह फोटो है। फ्रंट कैमरे में भी इसकी एल मोड है। फोटो स्टिकर्स सारे जो बैक कैमरे में है वो फ्रंट कैमरे में भी है। देखने में ये बहुत इसका कैमरा सबसे अच्छे तगड़ा इसका कैमरा ही है। एल मोड को हम अभी ऑफ कर देते हैं, यहाँ से ऑफ कर देते हैं। कैमरा क्वालिटी इसका बहुत अच्छा है। और इसकी बात कर ले कुछ डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले बहुत फास्ट काम कर रहा है। 6.20 की इसकी डिस्प्ले है, 271 ppi एंड डिस्प्ले इसकी कुछ डिस्क्रिप्शंस वगैरह चेक कर लेते हैं। तो अबाउट फोन इसका यहाँ पे है। इसमें मॉडल इसकी CPH, डिवाइस नेम ओप्पो A7 है, एंड्रॉयड वर्जन 8.10 ओरियो है, प्रोसेसर क्वाड-कोलम स्नैपड्रैगन 450 है, रैम 4GB है जो कि बहुत अच्छी इसको प्रोसेसर देती है। रैम बहुत फास्ट काम करने में इसको हेल्प करेगी। स्टोरेज है तो हमें 64GB की स्टोरेज मिली है, जिसमें 50GB के आसपास 49.5GB अवेलेबल है हमारे पास। इसकी वर्जन CPH ब्ला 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 इसकी वर्जन्स है। कर्नल वर्जन, स्टेटस वगैरह बाकी सब अच्छा है इसका। IMEI नंबर वो हमारे काम की चीज नहीं है। इसकी बैटरी की बात करें तो बैटरी 4230 mAh की है, जो इसकी बहुत तगड़ी इसको बैक सपोर्ट देगी बैटरी इसको वर्क करने में। तो यही था हमारा ओप्पो A7। कैसी लगी इसकी आपकी अनबॉक्सिंग, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और हम ऐसे ही आपके लिए अनबॉक्सिंग लेके आते रहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।